बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है आपका। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको किट को चेक करने का तरीका बताया था। इस वीडियो में हम मुकम्मल एनर्जी सेवर ठीक करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सब लोगों से दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जी फ्रेंड्स, तो हमारा एनर्जी सेवर बिल्कुल तैयार। वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मज़ीद ऐसी वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगली वीडियो में मुलाकात होगी। हामी हमीद को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।